हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरा नाम अंकित और मैं आज बात करने वाला हूं बच्चे के सर्दी, खांसी, बुखार के बारे में, जो कि पूरा ट्रीटमेंट बताऊंगा और डोज, साइड इफ़ेक्ट, बेनिफिट्स। तो मैं बात करने वाला हूं 1 साल से लेकर 3 साल के बच्चे के बारे में। तो आपका छोटे बच्चों को फीवर हो रखा है हल्का फल्का, तो ये पामाजिन गोल्ड ए टब सिरप आपको, अगर 1 साल के बच्चा है तो उसे आप 4 ml दे सकते हैं, और 1 साल से लेकर 2 साल तक के हैं तो उसे 5 ml, या 3 साल के भी है तो उसे 5 ml या 6 ml दे सकते हैं। अगर इस देने से उतर जाता है और फिर से चढ़ जाता है तो इसके साथ आप एक टेक्सिम सिरप, जो कि एंटीबायोटिक है, टेक्सिम ड्राई सिरप, आप ये मिक्स कर सकते हैं और ये 5 ml सुबह, 5 ml शाम को दे सकते हैं, जिसमें सिफेक्जिम आपको 50 mg मिल जाएगा। तो चलिए इसका प्राइस आपको 53 रुपया पड़ेगा। तो चलिए बात कर लेते हैं। ये तो हो गया फीवर की कंडीशन में बच्चे को। अगर बच्चे को फीवर के साथ साथ सर्दी भी है तो ये मोन्टीना एल, मोन्टूला कास्ट, लेवोसिट्रिजिन एक दे देना है, जिसका प्राइस आपको 41 रुपया पड़ेगा और इनकम कंपनी द्वारा मैन्युफैक्चर हुआ है। तो अब बात हो गया सर्दी के। तो बच्चे को सर्दी है तो 5 ml रात आप दीजिए, ठीक हो जाएगा। और बात कर ले खांसी के बारे में, तो आपका बच्चा 1 साल से छोटा भी है तो आप स्पीड किट लिवोसल्बुटामोल, सल्फर और हाइड्रोक्लोराइड, इसका कॉम्पोजिशन है, जो कि मार्केट में बहुत ही ज़्यादा फेमस है। तो आपके बच्चे 3 साल से ऊपर है तो आप ये सिरप स्पीड दे सकते हैं, जो कि 3 साल से ऊपर है तो 5-5 ml सुबह शाम करके, अगर आप सुबह शाम भी दे सकते हैं, चाहे तो आप 3 टाइम भी दे सकते हैं, और देने के बाद पानी मत दीजिएगा। तो चलिए बात करते हैं, अगर आपको बच्चों को सर्दी, खांसी, बुखार तीनों चीज़ एक साथ है तो ये टेक्सिम सिरप नहीं देके टेक्सिमो ड्राई सिरप, आप कलेभाम ड्राई सिरप दीजिए, जो कि तीनों में एक साथ काम करेगा और हम करता है, और बच्चे को 3 से 4 दिन में अच्छा बेनिफिट देगा। तो चलिए बात समझ गए सबके लेने का तरीका। तो दवा है जुड़ी छोटी ही लेकिन महत्वपूर्ण बातें जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। और आपको थोड़ा बड़ा बाहर का नॉइस आता होगा तो 2-3 दिन में मेरा माइक आने वाला है, पर ध्यान मत दीजिए।